क्या आपको पता है कि ट्रेन का पहिया किसी कारण टूट जाए या वो फ्लैट हो जाए तो क्या होगा और ट्रेन ड्राइवर को इसका पता कैसे चलेगा। तो गाइस, ट्रेन के पहिए की डेली जांच की जाती है और फिर भी पहिए में डिफेक्ट हो जाता है तो उस पहिए से काफी तेज तेज खट खट की आवाज आती है, लेकिन इससे भी ट्रेन ड्राइवर को पता नहीं चलता है। तो ट्रेन जब भी किसी रेलवे क्रॉसिंग या किसी स्टेशन से निकलती है तो गेटमैन ट्रेन को लाल झंडी दिखा देता है और ड्राइवर ट्रेन को रोक देता है और पहिए में डिफेक्ट ज्यादा होता है तो उसे रेलवे ट्रैक पर ही चेंज कर दिया जाता है और डिफेक्ट कम होता है तो उसे वर्कशॉप में ले जाकर चेंज किया जाता है। और आप उबले हुए अंडे नहीं हैं और एक समझदार इंसान हैं तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें।